कि देश में एक भी पढ़ी लिखी लड़की थी ही नहीं, एक भी। फीमेल लिटरेसी वाज वेरी वेरी क्लोज टू जीरो। ये कितनी ज्यादा खतरनाक बात है। 19वीं शताब्दी थी कि चौथे पांचवें दशक तक भी भारत में कोई गर्ल्स स्कूल ही नहीं था। और वही जो पहला स्कूल खोला जा रहा है, तो पहला स्कूल खोलने में भी जिन लोगों के स्वार्थ थे महिलाओं को अनएजुकेटेड और डिसएम्पावर्ड, अशक्त रखने में, जात की वर्ण व्यवस्था को हिला दिया है। देश को सबसे बड़ी गुलामी से आजाद करना चाहता हूँ, दबे कुचलों को उठाना चाहता हूँ। You're challenging the religion of the upper caste. उन्होंने जितना ज्यादा विरोध हो सकता था करा, रेजिस्टेंस दिया। और ज्योतिबा को समझा हमारी प्रथाओं में बाधा न डाले। क्या कर लोगे? मारपीट की, लड़ाई झगड़े किए, कोर्ट केसेस करे, जो कुछ भी कर सकते थे सब कुछ उन्होंने करा। फ्रीडम होती तो बर्थराइट है, लेकिन वो बर्थराइट भी अवेलेबल नहीं होती है ना। आज महिलाओं को अगर वो आजादी मिली हुई है तो उसके लिए बहुत लोगों ने बहुत संघर्ष करा है। ये वो लोग थे जिन्हें कहा जाना चाहिए महिलाओं के सच्चे हितैषी, सच्चे मित्र। बहुत कम महिलाओं को ये बात पता है।